हाय फ्रेंड, प्रेम कंपटीशन क्लासेस में आप लोग का स्वागत है। तो आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वे सभी झील जो जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड में है, उस जिसमें क्या लगा रहेगा, नाग लगा रहेगा। तो नाग जो यदि जो जिस ताल के अंत में नाग लगा रहे तो वह उत्तराखंड में होगा या ये जम्मू कश्मीर में होगा। तो कैसे शेष नाग झील, उसके बाद है क्या, अनंत नाग झील, उसके बाद बेरी नाग झील और नगीना झील। तो ये सब चारों झील क्या है, उत्तराखंड में या जम्मू कश्मीर में होगा। तो आप लोग को ट्रिक कैसा लगा? यदि वो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नया वीडियो डालें तो आप लोग के पास नोटिफिकेशन चलाए।